दोस्तों हमारी दूसरी गाड़ी से देखते हैं इस हमारे इस रास्ते को पार कर पाती है नहीं। ओ माय गॉड, हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया दोस्तों। इसको हम ऊपर रख देते हैं अब हाइड्रा से उठवा के। ये आ गई हमारी गाड़ी यहाँ पे दोबारा से। दोस्तों यहाँ पे हमारा थोड़ा सा ये स्लिपरी रैंप है, देखते हैं इस पे चढ़ पाएगी या नहीं। ओहो, हमारी ट्रॉली अटक चुकी है दोस्तों, चढ़ गई है लेकिन गाड़ी हमारी। ओहो, कहाँ पे चढ़ रही है? ओहो, दोस्तों ये गाड़ी को थोड़ी सी मार्गदर्शन कर देते हैं इसका। चलो